टेक्निकल इन्फॉर्मेशन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्लिक करें बेल आइकॉन पर लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका होस्ट और दोस्त अरसलान। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए ओप्पो F5 का रिव्यू अनबॉक्सिंग लेकर आया हूं दोस्तों। तो ये शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलेगा स्मार्टफोन ओप्पो F5। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लुक प्रोवाइड करता है ये। आइए नीचे चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर और क्या चीज़ मिलती है हमें। और इसके अंदर हमें एक मिलती है मैनुअल बुक और इसके साथ एक बैक कवर और एक सिम स्लॉट पिन भी मिल जाती है दोस्तों। और इसके साथ हमें एक इधर अडेप्टर चार्जर मिलता है जो कि 2 एम्पेयर का है और एक अदद हैंड फ्री मिल जाती है जिसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लेकिन हैंड फ्री इतनी ख़ास नहीं है। और एक अदद USB केबल। तो ये दोस्तों, हम स्मार्टफोन को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। आइए हम इसे ऑन करके चेक करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये 6 इंच का डिस्प्ले है इसका। काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। और आइए हम इसके कैमरा क्वालिटी की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 20 मेगापिक्सल यानी कि 20 मेगापिक्सल का। और इसके साथ ही आपको एक सेंसर मिल जाता है और इसके नीचे आप ये अनलॉक करने के लिए है। इसकी बैक साइड पर आए थे। बैक साइड पर आपको 16 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है विद LED फ्लैश। और इसके साथ नीचे फिंगरप्रिंट मिल जाता है और ओप्पो का लोगो मिल जाता है। और ये एक माइक मिल जाता है आपको और नीचे एक माइक्रो USB 2.0 पोर्ट मिल जाती है। और इसके साथ एक आपको लाउड स्पीकर मिल जाता है, एक प्राइमरी माइक भी मिल जाता है और इसके साथ 3.55 mm की जैक ऑडियो जैक मिल जाता है। और यहाँ हम सिम स्लॉट की बात कर लेते हैं और आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन मिल जाते हैं। राइट साइड पर पावर ऑन ऑफ और सिम स्लॉट और लेफ़्ट साइड पर आपको वॉल्यूम अप डाउन का ऑप्शन मिल जाता है। तो आइए हम सेलफोन, आप देख सकते हैं कि इसका काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है, काफ़ी अच्छी लुक प्रोवाइड करता है दोस्तों। इसके अंदर ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इसका कैमरे का डिज़ाइन भी थोड़ा सा इन्होंने चेंज कर दिया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एप्लीकेशन चेंज की हुई है। तो आइए दोस्तों, हम सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग कहाँ है? सेटिंग अबाउट फ़ोन में चलते हैं। अबाउट फ़ोन चेक कर लेते हैं एक दफ़ा। तो आप देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन है 7.1.1 और कलर वर्जन है 3.2। प्रोसेसर की बात कर लें तो ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। रैम 4 GB रैम है और नीचे 32 GB रोम है। और कर्नल वर्जन है 4.4.22। काफ़ी अच्छा सेलफोन है दोस्तों। और इसके साथ आपको अपडेट्स तो मिलती रहेगी मोबाइल की। तो ये इसका होम बटन है। तो ये हम होम पर आ गए हैं। तो दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा सेलफोन है मेरे हिसाब से। बाकी इसका चलाएंगे, यूज़ करेंगे तो पता चलेगा कैसा है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।